हाय दोस्तों, मेरे पास में एक जेब्रोनिक्स का होम थिएटर आया हुआ है। जैसे कि इसको लाइन देते हैं, देखिए इसमें हमिंग वॉल्यूम भी इसका पूरा कम है, तब पर भी इसमें हमिंग का प्रॉब्लम है। चलिए दोस्तों, इसको खोल के देखते हैं क्या दिक्कत है। दोस्तों, इसको मैंने खोल के देखा तो इसका बेस का आईसी ओवर हीटिंग हो रहा था। उसको बेस का आईसी तुरंत ही दोस्तों लगा दिए। उस लगाने के बाद दोस्तों कुछ ऐसा कंडीशन हुआ कि इसका पूरा ही नॉइज़ जो है ख़त्म हो गया। जैसा कि लो वॉल्यूम में इसका नॉइज़ था, अब लो वॉल्यूम करने के बाद भी नॉइज़ नहीं रहना चाहिए, कुछ भी नहीं रहना चाहिए। देख सकते हैं दोस्तों, वॉल्यूम का नॉब घुमा के भी देखने के बावजूद भी इसका कम या बेसी करने के बाद भी नॉइज़ एक जरा नहीं है, जो कि ठीक हो चुका है। दोस्तों, कभी कभी यह ग्राउंड का भी प्रॉब्लम से आता है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।